मैं नरेश कुमार जांगड़ा हंस वास्तु शक्ति चैनल की पाठशाला में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। कमेंट लेते हैं। किसी ने कहा सर ईस्ट में पिता होते हैं सूर्य देव, तो नॉर्थ को चंद्रमा माना जाता है क्या? देखिए सर, बिल्कुल ईस्ट जो है ना वो सूर्य को दर्शाता है, सूर्य की दिशा है। वहाँ से पिता भी देखे जाते हैं, राजनीति का क्षेत्र भी देखा जाता है, सरकारी डिपार्टमेंट के ऑफिस भी देखे जाते हैं, समाज से कनेक्टिविटी भी देखी जाती है, हमारी आंखों की रोशनी भी देखी जाती है। तो सर ईस्ट के तो बहुत एट्रीब्यूट है। और नॉर्थ की बात है तो नॉर्थ जो है चंद्रमा नहीं है। अगर वैदिक का और एडवांस का जब दोनों का मिश्रण करते हैं तब कोई निचोड़ निकलता है। कैसे? जैसे कोई जूसर की मशीन हो तो उसकी एक गिरारी राइट की तरफ मूव करेगी, एक लेफ्ट की तरफ मूव करेगी। अगर आप ध्यान से देखोगे तो जूस निकलता है। तो जब वैदिक और एडवांस जब दोनों का तड़का लगाया जाता है तो किसी भी चीज़ के निचोड़ तक पहुंचा जाता है। तो नॉर्थ की दिशा क्या है? नॉर्थ की दिशा में है बुध देव। लेकिन 5 एलिमेंट की थ्योरी को अगर आप लेकर चलोगे तो जल तत्व की दिशा है। जल क्या है? धन। जल क्या है? मन। जल एक अट्रैक्शन भी है ना। आप देखोगे जिनकी भी चंद्र राशि या चंद्र लगन होता है, कर्क राशि या कर्क लगन की कुंडली होती है, आप देखोगे उनके चेहरे की बनावट इतनी सुंदर होगी, लेकिन वो इमोशनल होते हैं। तो नॉर्थ बुध की दिशा है। और यहाँ के मालिक कौन है? बुध देव तो इस दिशा के ग्रह हैं, लेकिन यहाँ जो है कुबेर भगवान का स्थान भी है। तो हर दिशा नॉर्थ की तरफ अट्रैक्ट होकर चलती है, क्योंकि नॉर्थ क्या है? पैसा, खजाना। और खजाना हर दिशा को चाहिए। अगर ईस्ट की दिशा में बोलते हैं टॉयलेट हो जाए, लेकिन नॉर्थ पावरफुल हो तो वो चीज़ें कहीं ना कहीं कंट्रोल कर लेती हैं, वो है ना। घर के मेंबर इतने ज़्यादा परेशान नहीं होते। लेकिन अगर नॉर्थ दूषित हो जाए और ईस्ट में टॉयलेट हो तो सर मैं ये कहूँगा कि खून के आंसू रुला देती है ये। तो नॉर्थ का पावरफुल होना बहुत ज़रूरी है। अब ईस्ट का जब आपने जिक्र करा तो मैं आपको एक चीज़ यहाँ और बताता हूँ। ऐसी कौन सी दिशा है जिससे कभी बीमारियां जाने का नाम नहीं लेती, जहाँ से हमेशा दवाइयों का सिलसिला उन घरों में चलता रहता है? देखिए, दिशा से दशा बदलो या दशा से दिशा बदलो। देखो, अगर कोई बोल रहे जो वास्तु का जानकार हो कि जी आपका मंगल खराब, तो बोलेगा जी आपके साउथ में दिक्कत है। न्यूमरोलॉजी वाला बोलेगा तो अंकों को देख कर बोलेगा कि जी आपका 9 नंबर मिसिंग है या बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, तो आपका मंगल खराब है। ज्योतिष वाला बोलेगा कि जी आपका मंगल खराब हो, कुंडली देख कर बोलेगा। सर दशा दिशा से बदली जा सकती है, क्योंकि साउथ के मालिक कौन है? मंगल। ग्रह कौन है? मंगल। अगर आपने साउथ की दिशा को बैलेंस कर लिया तो आपकी कुंडली में मंगल चाहे कितना भी नेगेटिव हो, लेकिन वो नेगेटिव रिजल्ट देगा नहीं, क्योंकि आपने उसके प्रमुख स्थान को पावरफुल कर दिया, बैलेंस कर दिया। अब जैसे ईस्ट का जिक्र है, अब मान लिया ईस्ट की पॉजिटिव एंट्री है, लेकिन दरवाजे के साथ ही टॉयलेट बना दी, तो वो जो पॉजिटिव एंट्री है, मैं ये वास्तु की बहुत गहराई की बातें बता रहा हूँ, वो जो ईस्ट की पॉजिटिव एंट्री है वो भी अपने पूर्ण प्रभाव नहीं दे पाएगी। अगर ईस्ट के दरवाजे से बोलते हैं ना कि टॉयलेट बनाने के स्थान कौन कौन से हैं, ESC, SSW
और WNW। अब ESC आ गया ईस्ट में, और दरवाजे के साथ में होगी ये टॉयलेट। तो सर इन घरों से भी बीमारियां कभी जाती नहीं। इनको सर से लेकर और छाती तक के रोग इनको घेरे रहते हैं। गले की समस्या, जुकाम की समस्या, नज़ले की समस्या, खांसी की समस्या, जोड़ों के दर्द, इनको परेशान करते रहते हैं। तो क्या आपने टॉयलेट गलत बना दी? मैं अपने वीडियोस में बोलता रहता हूँ कि टॉयलेट के लिए जैसे इंसान का सेंटर नाभि है, तो नाभि को क्रॉस करे कहीं तो गंद निकालने का स्थान है, टॉयलेट निकलने का स्थान है। ऐसे ही जो घर का सेंटर है, जिस दिशा में भी गेट होगा उसके सेंटर को क्रॉस करने के बाद में टॉयलेट आनी चाहिए, वरना तो छाती से लेकर और सिर तक की समस्याएं इन घरों में हमेशा चलती रहेंगी। अब बताओ ये कौन सी एस्ट्रो वास्तु में लिखा हुआ है? आपको वास्तु को इतनी गहराई से पकड़ना है, इतनी डेप्थ में जाना है कि आपको हकीकत में पता चले कि ये समस्या ज्योतिष की नहीं है, ये समस्या तो वैसे ही जन्म ले रही है। तो आपको भाव को समझना होगा, वास्तु की गहराई को समझना होगा, तब वास्तु होता है। तो ये चंद्रमा का स्थान वास्तु के अंदर NW की जगह है, और ग्रह वैदिक और एडवांस जब तक दोनों का तड़का लगाकर नहीं चलते, तब तक आप किसी ने तोड़ पर पहुंच ही नहीं पाते। जैसा मैंने अभी आपको बताया कि अगर एक टॉयलेट जो कितनी पॉजिटिव एंट्री है, लेकिन अगर आपने गलत बना दी, अब बताओ ये कौन वास्तु एक्सपर्ट पढ़ाता है, या किस ज्योतिष में ये चीज़ें होंगी? सर हम वास्तु को इतनी गहराई से डेप्थ में पढ़ाते हैं कि बंदे की नज़रों के सामने वास्तु की फिल्म चलनी शुरू हो जाती है। तो खैर अगला कमेंट क्या है? सर बच्चे पढ़ाई में अच्छा करें, इसके लिए क्या करें? देखिए सर, आपको अपने घर का WSW और नॉर्थ पार्ट ये दोनों पावरफुल करने होंगे, यहाँ कोई दोष नहीं होना चाहिए। तो बच्चे के पढ़ाई के नतीजे बहुत अच्छे होते हैं, उसको पढ़ा हुआ याद होता है, पढ़ने में इंटरेस्ट होता है। यहाँ मैं आपको एक रेमेडी और शेयर करता हूँ। जिस माँ ने जिस बच्चे को अपने गर्भ में रखा, अगर वो उस बच्चे के लिए, अब बच्चे पढ़ने जाते हैं, नौकरी पर जाते हैं, तो दुनिया की नज़रों का सामना करते हैं और नज़रों में ही जहर होता है, तो शुक्रवार और शनिवार को छोड़ के अदरवाइज रोजाना शाम को 4 डंडी वाली साबुत लाल मिर्ची ले, उसको अपने बच्चे के सर से एंटी क्लॉकवाइज 31 बार यानी 31 टाइम वार के और आग में फूंक दे। आप देखोगे बच्चे की पढ़ाई को, बच्चे के नौकरी को, बच्चे के बिजनेस को, बच्चे की हेल्थ और वेल्थ सब कुछ बैलेंस होना शुरू हो जाता है। और अगर आप इसके साथ में, हम एक ऐसी रेमेडी तैयार करते हैं पॉकेट में रखने वाली, अगर बच्चे की पॉकेट में आप वो रखते हो और ये उपाय करके चलते हो, बच्चा दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की करता है। पढ़ाई को लेकर, नौकरी को लेकर, बिजनेस को लेकर उसकी समस्त रुकावटें भाग जाती हैं। तो इस तरह से अंश वास्तु शक्ति ये चैनल आप सबका है। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। देखिए सर, अगर आप सब्सक्राइब करते हो और कमेंट करते हो या जो भी ये प्रतिक्रिया होती हैं, तो हमारा भी कॉन्फिडेंस बढ़ता है, और प्लस में आपको भी हमारे हर वीडियो मिलने शुरू हो जाते हैं, जिससे अंधविश्वास की भ्रांतियां दूर हो। डॉक्टरी रोग होता है, बंदा अंधविश्वास में घुस जाता है, हमारे किसी ने कर दिया। सर ऐसा नहीं होता। साउथ के जो मकान होते हैं ना, इनमें बीमारियां कभी पीछा छोड़ती ही नहीं। अब बंदे अंधविश्वास में अगर तांत्रिक लोगों के चक्कर में घुस गए तो उनको कभी निकलने ही नहीं देंगे, क्योंकि दवाइयाँ तो चलती रहती हैं इनकी। क्यों?
क्योंकि नॉर्थ में सामने टॉयलेट बनाने की जगह नहीं मिलती, तो इनका एक ही ऑप्शन है, अगर ये एक टॉयलेट WNW में बना देते हैं तो फिर ये अपनी समस्याओं से मुक्त हो जाते हैं। सर, वास्तु की गहराई को समझना है, पकड़ना है। वास्तु के एडमिशन ओपन है 21/5/2026, यानी इस महीने की 21 तारीख को नया बैच शुरू होगा। इच्छुक हमारे से संपर्क कर सकते हैं। अगर किसी को वास्तु की गहराई को जानना है तो सर एक बार ये कोर्स करके ज़रूर देखें, आपको और किसी के कोर्स में बैठने की नौबत नहीं आएगी। इतनी गहराई से आपको वास्तु की बारीकियां समझाई जाती हैं। थैंक यू, धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।